ਬਾਇਓਲੋਜੀ ਦੇ ਬੋਟਨੀ ਦੇ ਬੈਚਸ ਬੜੇ ਜ਼ੋਰੋ ਸ਼ੋਰੋ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਹਨਾ ਤਾਂ ਇਸੇ ਦੇ ਲਈ ਹੀ ਮੈਮ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਟ੍ਰਿਕੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਵਿਦ ਟ੍ਰਿਕੀ ਮੈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਜ਼ੂਲੋਜੀ ਬੋਟਨੀ ਦੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਟੌਪਿਕਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਟ੍ਰਿਕਸ ਨਾਲ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਲਈਦਾ ਹੈ ਹਨਾ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਹੁਣ ਟ੍ਰਿਕੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੂੰ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਟੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਡੇਲੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸੇ ਟੈਸਟ ਦੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਟ੍ਰਿਕੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੀ ਫਾਰਮ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਓਕੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਸ ਸੀਰੀਜ਼ ਦੀ ਮੈਮ ਸਾਨੂੰ PDF ਕਿੱਥੇ ਮਿਲੇਗੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗੇਗਾ ਇਹ ਕਲਾਸ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੈਮ ਦਾ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ ਜੜੀ ਬੂਟੀ ਚੈਨਲ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਬਈ ਫਟਾਫਟ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਆ ਕਰੋ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਹਾਂਜੀ ਇਸ਼ਿਕਾ ਸਾਇੰਸ ਜ਼ੋਨ ਠੀਕ ਹੈ ਇਸ਼ਿਕਾ ਸਾਇੰਸ ਜ਼ੋਨ ਇਸ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਡੇਲੀ ਕਲਾਸ ਦੀ ਅਪਡੇਟ PDF ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਆਂਦੀ ਰਵੇ ਤੇ ਜਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜਿਆਦਾ ਟ੍ਰਿਕੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਬੈਨੀਫਿਟ ਮਿਲ ਸਕੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਮੈਮ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਆ ਅੱਜ ਦੀ ਟ੍ਰਿਕੀ ਸੀਰੀਜ਼ ਚ ਕਿਹੜੀ ਟ੍ਰਿਕ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਹੈ ਓਕੇ ਚਲੋ ਚਲਦੇ ਹਾਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲ ਦਾ ਬੈਸਟ ਜੀ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਟੂ ਆਲ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਵੀ ਸਾਰੇ ਹੈਪੀ ਨਵਰਾਤਰੀ ਟੂ ਆਲ ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ ਆਜੋ ਫਟਾਫਟ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਫਟਾਫਟ ਦਬਾ ਕੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਆਪਣਾ ਟੈਸਟ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੋਰਫੋ ਦੇ ਫਸਟ 20 ਕੁਐਸਚਨਸ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਡਾਇਮੰਡ ਲੈਵਲ ਟੈਸਟ ਦੇ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਜੀ ਇਹ ਵਿੱਚ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਵਾਲੇ ਵੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਮ ਜਬ ਜਾਗੋ ਤਬ ਸਵੇਰਾ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਚਲੋ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਵਧੀਆ ਜੀ ਚਲੋ ਤਾਂ ਆਓ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਦੇ ਟੈਸਟ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਟਾਫਟ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨਾ ਇਸ਼ਿਕਾ ਸਾਇੰਸ ਜ਼ੋਨ ਕਿਉਂ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਜਿਹੜੀ ਡੇਲੀ ਕਲਾਸ ਦੀ PDF ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਉਸੇ ਉੱਪਰ ਆਏਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ਼ਿਕਾ ਸਾਇੰਸ ਜ਼ੋਨ ਟੈਲੀਗ੍ਰਾਮ ਚੈਨਲ ਜੁਆਇਨ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕਲਾਸ ਦਾ ਲਿੰਕ ਹੈ PDF ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਮਿਲਦੀ ਰਹੇ ਓਕੇ ਚਲੋ ਤਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 1 ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 1 ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਐਡੀਬਲ ਰੂਟਸ ਆਰ ਫਾਊਂਡ ਇਨ ਐਡੀਬਲ ਰੂਟਸ ਕਿੰਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਹਾਂਜੀ ਖਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਜੋ ਰੂਟਸ ਹੈ ਇਹ ਕਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆਪਣਾ ਰਾਈਸ ਹੈ ਵੀਟ ਹੈ ਪੋਟੈਟੋ ਹੈ ਜਾਂ ਸਵੀਟ ਪੋਟੈਟੋ ਹੈ ਜਿਹਦੀਆਂ ਰੂਟਸ ਆਪਾਂ ਖਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ ਜੀ ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ ਦੋਸਤੋ ਫਟਾਫਟ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਬੋਲੋ ਐਡੀਬਲ ਰੂਟਸ ਕਿੰਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਐਡੀਬਲ ਰੂਟਸ ਦੀ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਕੈਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੈਡਿਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੀਟਰੂਟ ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਚਕੁੰਦਰ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਆਪਣਾ ਸਵੀਟ ਪੋਟੈਟੋ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸ਼ਕਰ ਗੰਦੀ ਹੋ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਸਵੀਟ ਪੋਟੈਟੋ ਸ਼ਕਰ ਗੰਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਸਵੀਟ ਪੋਟੈਟੋ ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਸਵੀਟ ਪੋਟੈਟੋ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਜੀ ਫਟਾਫਟ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਦਬਾ ਕੇ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 2 ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 2 ਰੈਫਰ ਟੂ ਦਾ ਗਿਵਨ ਸਟੇਟਮੈਂਟਸ ਰਿਗਾਰਡਿੰਗ ਡਿਫਰੈਂਟ ਟਾਈਪ ਆਫ ਦਾ ਰੂਟ ਸਿਸਟਮ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਰੂਟ ਸਿਸਟਮ ਬਾਰੇ ਕਾਫੀ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਐਕਸ ਵਾਈ ਅਤੇ ਜ਼ੈਡ ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਰੂਟਸ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣਗੀਆਂ ਚਲੋ ਤਾਂ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਐਕਸ ਬਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਰੂਟਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਅਤੇ ਇਹਦੀਆਂ ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਰੂਟਸ ਵਾਈ ਦੀਆਂ ਓਰਿਜਨੇਟ ਫਰੋਮ ਦਾ ਬੇਸ ਆਫ ਦੀ ਸਟੈਮ ਸਟੈਮ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਰੂਟਸ ਅਰਾਈਜ਼ ਫਰੋਮ ਪਾਰਟਸ ਆਫ ਪਲਾਂਟ ਦੈਨ ਦਾ ਰੈਡੀਕਲ ਰੈਡੀਕਲ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤਾਂ ਐਡਵੈਂਸ਼ੀਅਸ ਰੂਟ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਤਾਂ ਐਕਸ ਵਾਈ ਜ਼ੈਡ ਦੇ ਆਨਸਰ ਲਗਾਓ ਬਈ ਕਿਹਦੇ ਕਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਣਗੀਆਂ ਇਹ ਵਾਲੀਆਂ ਰੂਟਸ ਫਟਾਫਟ ਬੋਲੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਜਿਹੜੀ ਰੂਟ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਫਸਟ ਜਿਹੜੀ ਰੂਟ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਹੋਏਗੀ ਮਸਟਰਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਮਸਟਰਡ ਵਾਲਾ ਆਪਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 3 ਪਏ ਆ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਆਪਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੈਂਸਲ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਰੂਟ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਅਦਰ ਆਪਣਾ ਸਟੈਮ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਰੂਟ ਆਏਗੀ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਆਪਣਾ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆਏਗਾ ਵੀਟ ਆਨਸਰ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ ਬਈ ਵੀਟ ਤਾਂ ਆ ਪਿਆ ਮਸਟਰਡ ਤੇ ਵੀਟ ਮਸਟਰਡ ਤੇ ਵੀਟ ਹੁਣ ਅਗਲਾ ਕਹਿੰਦੇ ਰੈਡੀਕਲ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਆਏਗੀ ਸਾਡੀ ਗ੍ਰਾਸ ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਜੀ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਫਟਾਫਟ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਦਬਾ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖੋ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 3 ਹਾਂਜੀ ਕੁਐਸਚਨ ਨੰਬਰ 3 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫਟਾਫਟ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਮੈਮ ਦਾ ਕੂਪਨ ਕੋਡ AC291 ਤੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ
नवरात्रि दे अंडर अंडर अपना कोर्स परचेस कर दियो, ठीक है। तो इस तो भी सोने ते सुहागे जो 1000 दा डिस्काउंट मिलना सी ओ हुन 1000 दा नहीं, ओ मिलेगा 1250 रुपए दा डिस्काउंट। तो आज ही अपने बैच विच एनरोलमेंट करवाओ। जूलॉजी बॉटनी दे बैचेस जेड़े बड़े जोरों शोरों नाल चल रहे हैं, डेमो क्लासेस तुसी यूट्यूब ते देख सकते हो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ भी फटाफट। सिलेक्ट द ग्रुप ऑफ प्लांट्स दैट पोजेस स्टिल्ट रूट। कहिंदे केड़े ग्रुप ने प्लांट्स दे जिन्हां दे अंदर स्टिल्ट रूट्स हुंदियां ने, जिन्हां दे अंदर स्टिल्ट रूट हुंदी है। तो देखो स्टिल्ट रूट एस तो याद करवाया सी, हमेशा एग्जांपल याद रखनी है शुगर केन, केड़ी याद रखनी है शुगर केन। तो शुगर केन वाले किन्नी की एग्जांपल्स दिख रही ने, लो जी कट दिने आ, इंदे च भी शुगर केन है, इंदे च भी शुगर केन है, बट इधर अपना हैगा फाइकस, इधर है जी मेज, बट फाइकस दे अंदर स्टिल्ट रूट नहीं हुंदी। सो द ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर, ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर, बिल्कुल सही है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सिलेक्ट द मैच मिसमैच पेयर। मिसमैच केड़ा इंदे विचों, मिसमैच पेयर ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਟੈਪ ਰੂਟ ਸਿਸਟਮ ਕਹਿੰਦੇ ਮਸਟਰਡ 'ਚ ਮਿਲਦਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਫਾਈਬਰਸ ਰੂਟ ਸਿਸਟਮ ਮੋਨੋਕੋਟ 'ਚ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ। ਪ੍ਰੋਪ ਰੂਟਸ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਨੀਆਂ ਦੀਆਂ, ਕਿਹਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਨੀਆਂ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਬਰਗਦ ਦੇ ਪੇੜ ਦੀਆਂ। ਰਾਈਜ਼ੋਫੋਰਾ ਕਹਾਂ ਸੇ ਆ ਗਿਆ ਭਾਈ, ਇਹ ਕਹਾਂ ਸੇ ਆਇਆ, ਉਠਾਓ ਇਸਕੋ, ਉਠਾਓ ਇਸਕੋ। ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ, ਔਰ ਸਟਿਲਟ ਰੂਟ ਸ਼ੂਗਰ ਕੇਨ ਤੋਂ ਅਭੀ ਕਰਕੇ ਹੀ ਆਏ ਥੇ। ਸੋ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ। ਹਾਂਜੀ, ਫਟਾਫਟ ਆਂਸਰ ਲਗਾਉਂਦੇ ਜਾਓ, ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ ਦਬਾ ਕੇ, ਜਿੰਨੇ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਉਨੇ ਲਾਈਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿਖਦੇ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਕੰਜੂਸੀ ਮਾਰ ਦਿਓ। ਨੈਕਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਇਨ ਵਿਚ ਵਨ ਆਫ ਫੋਲੋਇੰਗ ਪਲਾਂਟਸ ਰੂਟਸ ਆਰ ਮੋਡੀਫਾਈਡ ਫੋਰ ਦਾ ਸਟੋਰੇਜ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਰੂਟਸ ਨੂੰ ਸਟੋਰੇਜ ਦੇ ਲਈ ਮੋਡੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਕਿੰਨਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਟੋਰੇਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਤਾਂ ਦੱਸੋ, ਟਰਨਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਟੋਰੇਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਕੈਰਟ 'ਚ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਐਸਪੈਰਜਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ, ਆਲ ਆਫ ਦੀਸ। ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ ਇਜ਼ ਯੋਰ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ, ਆਲ ਆਫ ਦੀਸ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो अपना की है। नेक्स्ट क्वेश्चन तो पहला कूपन कोड याद रखना है AC291, और अगर तुसे नवरात्रि ऑफर दे विच आके कोई भी बैच परचेस कर दियो, PSTET, ETT, NTT, मास्टर कैडर, जूलॉजी, बॉटनी, कोई भी बैच अगर तुसे लेने हो, 1000 दा नहीं हुन मिलेगा 1250 रुपए दा डिस्काउंट। तो ये जिहड़े 9 दिन नवरात्रि दे ने है ना, तुहाडे लई बड़े गुड लक साबित होने वाले है, ठीक है। वैसे भी नवरात्रि बड़ी शुभ मनी जाती है, तो फटाफट बैच दे विच एनरोलमेंट लो, ठीक है। जूलॉजी बॉटनी दे बैच जिहड़े आ प्रॉपर चल रहे, वीकली डाउट सेशन भी हुंदा है, फ्री तुहानू PDF मिलदी है हर सब्जेक्ट दी, एंड डेली जिहड़ा है टेस्ट भी हुंदा है। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। मैच दे कॉलम 1 एंड 2, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन फ्रॉम द गिवन कोड्स। के हां जी, मैचिंग करनी है, चलो फिर मैचिंग करदे हां। केड़ा की चीज है अपने कोल, केड़ी की चीज है भाई, देखदे हां। लगाओ आंसर, लगाओ भाई फटाफट। हां जी, तो कॉनिकल कौन बनया होवे, कौन बनया होवे, तो कॉनिकल तो हमेशा कैरेट होएगी है ना, यानी कि मैम ए का तो सेकंड आएगा, ए का सेकंड आएगा, ए का सेकंड आएगा, ए का सेकंड आएगा। हां जी, तो कौन हमेशा किंदा बनया हुंदा, कैरेट दा बनया हुंदा ए का सेकंड। फ्यूजी फॉर्म टर्निप के अंदर और नैपी फॉर्म जो है ये रेडिश के अंदर, नैपी फॉर्म जो है ये रेडिश के अंदर, बिल्कुल सही। सो द ऑप्शन सी इज योर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सिलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, इसमें से कौन से स्टेटमेंट गलत है। हाँ जी, तो पहली स्टेटमेंट देखते हैं, फ्रॉम द रीजन ऑफ इलोंगेशन, इलोंगेशन रीजन से सम एपिडर्मल सेल होते हैं जो कि रूट हेयर्स बनाते हैं। नहीं, बिल्कुल गलत है ये स्टेटमेंट। क्यों गलत है? क्योंकि रीजन ऑफ इलोंगेशन से तो सेल की लेंथ इंक्रीज होती है, मैच्योरेशन के बाद रूट हेयर आते हैं। तो मैम ए ऑप्शन तो आएगी ही आएगी। लो जी, काट दें फिर, काट दें। मतलब मेरे को सी चेक करना है और डी चेक करना है ना। एडवेंचरस रूट्स आर सीन इन द बनियन ट्री, बनियन ट्री में एडवेंचरस रूट होती है, बिल्कुल। एडवेंचरस का कौन सा टाइप होता है? प्रॉप रूट, ठीक है। मेज और शुगर केन के प्रॉप रूट होती है? नहीं भाई, नहीं। सो ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर, ए एंड डी, ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विच फीचर डिस्टिंग्विश अ स्टेम फ्रॉम अ रूट। स्टेम कहते हैं रूट से अलग कैसे है, स्टेम जो है ये रूट से अलग कैसे है। तो देखो भाई, सबसे फर्स्ट स्टेटमेंट, इट डिवेलप फ्रॉम द रेडिकल ऑफ द एम्ब्रियो, ये तो ठीक है, ओके है। इट इज कवर्ड एट द अपेक्स बाय द थिंबल लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। असेंडिंग पार्ट ऑफ एक्सिस बियरिंग ब्रांचेस फ्लावर। हाँ जी, तो स्टेम को अगर रूट से देखें हम, ठीक है, तो ये क्या है? एक्सिस पार्ट है जिसके ऊपर ब्रांचेस, फ्लावर, फ्रूट और लीव्स लगती हैं। सो द ऑप्शन सी इज योर राइट आंसर, ऑप्शन सी इज योर राइट आंसर, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले भाई, मैम का कूपन कोड है। आज मैम बार बार कूपन कोड क्यों बता रहे हो? क्योंकि भाई नवरात्रि ऑफर चल रही है, अगर अभी एनरोलमेंट नहीं ली है तो आज से 9 दिन बाद लोगे तब ज्यादा महंगा मिलेगा।
वाला बैच है ना जब पढ़ना ही है तो आज ही अपनी इनरोलमेंट लो फटाफट से और कूपन कोड यूज करो AC291 कोई मर्जी बैच लेना है ठीक है तो आपको भरपूर डिस्काउंट मिलेगा नवरात्रि ऑफर के अंदर। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है भाई, मैच द कॉलम 1 विद द 2, बताओ वेजिटेटिव बर्ड्स क्या करती हैं, फ्लोरल बर्ड्स क्या करती हैं, एक्सिलरी क्या करती हैं और एसेसरी बर्ड्स क्या करती हैं। हाँ जी वेजिटेटिव मतलब वेजिटेटिव पार्ट से बनेंगी ठीक है, सो यानी कि वेजिटेटिव जो बनती हैं वो बनती हैं बर्ड्स प्रोड्यूस्ड लीफी शूट्स, मतलब मैम ए का तो सेकंड आएगा, ए का सेकंड आएगा, ए का सेकंड आएगा, ए का सेकंड आएगा, सो द ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर, ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर, बाकी पढ़ने की जरूरत ही नहीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई फटाफट से, कहते रीड द गिवन स्टेटमेंट एंड सिलेक्ट द करेक्ट वन, कौन कौन सी चीजें सही है, रूट कैप्स आर प्रेजेंट इन प्रॉप रूट, प्रॉप रूट के ऊपर रूट कैप होते हैं ठीक है, वन तो आएगा, वन आएगा ठीक है। न्यूमेटोफोर्स हेल्प टू गेट ऑक्सीजन, न्यूमेटोफोर्स ऑक्सीजन लेने में हेल्प करते हैं, मतलब सेकंड भी आएगा, सेकंड भी आएगा। लो जी एक तो ये बन गया चांस है ना। थर्ड एडिबल पार्ट जिंजर का अंडरग्राउंड स्टेम होता है, नहीं अंडरग्राउंड स्टेम नहीं होता ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद मैम अगर थर्ड नहीं आएगा, थर्ड नहीं आएगा तो ऑप्शन रह गया मेरे पास सिर्फ ए, ए ऑप्शन इज योर राइट आंसर, ए ऑप्शन इज योर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, द आईज ऑफ द पोटैटो ट्यूबर रिप्रेजेंट, जो आईज होती हैं पोटैटो ट्यूबर्स की वो क्या रिप्रेजेंट करती हैं, नोड्स हैं, रूट बर्ड्स हैं, फ्लावर बर्ड्स हैं या लीफ बर्ड्स हैं, तो वो होती हैं भाई हमारी नोड्स, क्या होती हैं नोड्स, ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर, ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर, नोड्स बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विच ऑफ द फॉलोइंग हेल्प्स पंपकिन प्लांट टू द क्लंब, कहते पंपकिन प्लांट के चढ़ने के पीछे कौन सी चीज़ें जो हैं इसमें हेल्प करती हैं भाई चढ़ने के पीछे, तो हमेशा जब चढ़ाई करनी होती है ना यानी कि क्लाइंबिंग करनी होती है तो उसमें वर्क करते हैं टेंड्रिल्स, कौन वर्क करते हैं टेंड्रिल्स, सो द ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर, ऑप्शन ए इज योर राइट आंसर टेंड्रिल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन ओपेंशिया द फंक्शन ऑफ फोटोसिंथेसिस इज कैरीड आउट बाय, ओपेंशिया के अंदर फोटोसिंथेसिस कौन करवाता है, तो ओपेंशिया के अंदर फोटोसिंथेसिस करवाती है स्टेम यानी कि तना, क्यों, क्योंकि ये सारे के सारे क्या है डेजर्ट प्लांट्स होते हैं, डेजर्ट प्लांट्स के केस में पत्तियों की ग्रोथ प्रॉपर नहीं होती, जब पत्तियों की ग्रोथ प्रॉपर नहीं होती तो उस टाइम पे स्टेम के अंदर फोटोसिंथेसिस होता है, ऑप्शन सी इज योर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ स्टेम मॉडिफिकेशन, इसमें से स्टेम का मॉडिफिकेशन कौन सा नहीं है, इसमें से स्टेम का मॉडिफिकेशन कौन सा नहीं है, टेंड्रिल्स भी है ना, ओपेंशिया के स्ट्रक्चर्स भी हैं, थ्रोन्स ऑफ सिट्रस भी हैं, पर पिक्चर प्लांट बन जाना, पिक्चर कब बनेगा जब लीव्स की मॉडिफिकेशन होगी, सो द ऑप्शन सी इज योर राइट आंसर, ऑप्शन सी, वेरी गुड, बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैम का कूपन कोड AC291 है, मैं फिर पता क्या बोलेंगे कि मैम आपका कूपन कोड क्या था, अभी ध्यान से सुन लिया करो, लाइव सेशन में ही बोलती हूँ बार बार, कूपन कोड को यूज करो और फटाफट से नवरात्रि ऑफर में आ जाओ, फटाफट से नवरात्रि ऑफर में आ जाओ ठीक है, ताकि आपको भरपूर डिस्काउंट जो है वो मिल पाए। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विद रिस्पेक्ट टू द गिवन फिगर ऑफ मिंट सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन, मिंट के लिए पुदीने के लिए कौन सी स्टेटमेंट जो है वो बहुत अच्छी है, चलो देखते हैं। इट पोजेस वन और मोर नोड्स, नोड्स होती हैं ठीक है जी, इट ग्रो एरियली फॉर द सम डिस्टेंस फाइनली टच द ग्राउंड, ये भी ठीक है, मॉडिफिकेशन है जो कि जैस्मिन में भी दिखती है, तो ये सारी बातें हमारे पुदीने के लिए मिंट के लिए सही है, सो द ऑप्शन डी इज योर राइट आंसर, हम सबका बेस्ट फ्रेंड वाला ऑप्शन, हम सबका बेस्ट फ्रेंड वाला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मैचिंग करनी है, करो मैचिंग, मैचिंग करनी है जल्दी से करो मैचिंग। हाँ जी, थोन्स क्या करेंगे, फाइब्रस रूट्स, ट्यूबरस रूट्स हैं और आपका है स्टिल्ट रूट, तो भाई सबसे पहले अगर थोन्स की बात करें, कांटे क्या करते हैं भाई, कांटे क्या करेंगे, सुरक्षा करेंगे अपनी, डिफेंस शो करेंगे, मतलब मैम ए का तो सेकंड आएगा, ए का अगर सेकंड आएगा लो जी ये भी गया और ये भी गया है ना, तो अपने पास ऑप्शन रह गई है कौन कौन सी, सी और बी, सी और बी है ना। उसके बाद अगर मैं चलूं फाइब्रस रूट पे, तो फाइबर हमेशा क्या करेंगे, एब्जॉर्प्शन में वर्क करेंगे,
करेंगे तो मैम बी का आंसर जो है ना वो फोर्थ आएगा। भाई इसमें भी फोर्थ है, इसमें भी फोर्थ है, फिर से कंफ्यूजन। ट्यूब्स, ट्यूबर और स्टिल्ट रूट का देखते हैं। स्टोरेज करना फूड की और मैकेनिकल सपोर्ट देना। तो बताओ भाई, बताओ, आंसर लगाओ। सी ऑप्शन लगा रहे हो, बिल्कुल सही है, क्योंकि ट्यूबरस रूट क्या करेंगी, स्टोरेज करेंगी, और स्टिल्ट रूट क्या देंगी, मैकेनिकल सपोर्ट। सो द ऑप्शन सी इज योर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विच अमंग द फॉलोइंग पेयर आर करेक्ट रिगार्डिंग स्टेम मॉडिफिकेशन विद द एग्जाम्पल। बताओ भाई, किसका एग्जाम्पल जो है वो बिल्कुल करेक्ट है स्टेम मॉडिफिकेशन के लिए, जल्दी से बताओ। कोलोकेशिया स्टोरेज स्टेम है भाई, हाँ जी ये तो बिल्कुल सही है मैम, फर्स्ट तो आएगा, फर्स्ट आएगा, लो जी गया, ठीक है। वाटरमेलन स्टेम है, नहीं। बोजिवेला स्टेम है, नहीं। यूफ्रोबिया आपका जो है वो फ्लैशी सिलेंड्रिकल टेंड्रिल है, ये भी बिल्कुल सही है। तो मैम फर्स्ट और फोर्थ बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन आ गया आपका बी, ऑप्शन बी इज योर राइट आंसर, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, बस ये थे भाई आज के आपके 20 क्वेश्चन, हमने डिस्कस कर दिए हैं, किसके, आपके फर्स्ट 20 जो है, ठीक है, मोर्फो का जो डायमंड लेवल टेस्ट था। किसी को यहाँ तक कोई दिक्कत, परेशानी, समस्या, असमंजस हो तो बता सकते हो, कोई भी डाउट, कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या, हाँ जी जल्दी से बताओ भाई। डन क्वेश्चन बोलो लक्ष्मी, क्वेश्चन नंबर 8 बोलो जी, कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन बोलो एक बार, मे बी नंबरिंग डिफरेंट हो सकती है। सिलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, बताओ भाई बताओ फटाफट से, सिलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, यही क्या, मैं खोलती हूँ एक मिनट, देखते हैं अपने। चलो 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 भाई, हाँ जी यही क्वेश्चन कह रही हूँ, से यस और नो, हाँ जी यही क्वेश्चन कह रही हो भाई। रिपीट ऑप्शन है, रिपीट ऑप्शन है भाई, कहाँ, नो मैम, तो फिर कौन सा क्वेश्चन है भाई बताओ, या तो मेरे पास तो 8th क्वेश्चन यही शो हो रहा है, ये वाला कह रहे हो, ये वाला, ये वाला कह रहे होगे मेरे को लगता है ना, ए का फर्स्ट आपका, ए का सेकंड, यहाँ पे भी कुछ रिपीट नहीं है। रूट कैप्स प्रेजेंट इन द प्रॉप रूट, अच्छा हाँ जी देखो ये क्या है, रूट कैप्स आर प्रेजेंट इन द प्रॉप रूट, कहते स्टेटमेंट बतानी है और करेक्ट वन, सही बातें चुननी है, तो सही बातें हमने ए ऑप्शन लगाई है, फर्स्ट और सेकंड ओनली, फर्स्ट और सेकंड ओनली क्यों लगाई है, क्योंकि जिंजर का जो एडिबल पार्ट है वो अंडरग्राउंड स्टेम नहीं है, वो है आपकी सरफेस वाली स्टेम, जिसको हम राइजोम बोलते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, राइजोम, ठीक है। उसके बाद आपका था स्टेम टेंड्रिल डेवलप फ्रॉम द टर्मिनल बड, स्टेम टेंड्रिल जो है ये कहां से होता है हमारे पास, किसके थ्रू आता है, एक्सिलरी बड, तो ये दोनों स्टेटमेंट जो है ये गलत हो गई। रूट कैप्स आर प्रेजेंट इन प्रॉप रूट्स, प्रॉप रूट्स में रूट कैप जो होते हैं, ये चीज बोल रहे हो ना आप, हाँ जी तो बिल्कुल सही है, एडवेंचरस रूट के ऊपर ही रूट कैप आता है ना, तो एडवेंचरस का टाइप है प्रॉप रूट, इसीलिए इन्होंने इस स्टेटमेंट को सही माना है, ओके ठीक है जी। तो ये थे आपके सारे के सारे क्वेश्चन, फिर भी अगर किसी को डाउट रह जाए तो इशिका साइंस जोन वाले चैनल पे मेरे को दोबारा भेज देना, ओके क्लियर है जी। तो आज का सेशन इतना ही, थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स, बाय बाय, टेक केयर। नवरात्रि ऑफर को नहीं भूलना, कूपन कोड लगाना है AC291। बाय बाय, टेक केयर, ऑल द बेस्ट फॉर एग्जाम। हाँ जी फिर कितना
ਕਿਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਲਾਸ ਕਮੈਂਟ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਸੈਸ਼ਨਸ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮੈਮ ਨੂੰ ਜ਼ੋਲਜੀ ਬੋਟਨੀ ਪੂਰੀ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਮੈਮ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਹੀ ਇਨਰੋਲ ਕਰੋ ਜ਼ੋਲਜੀ ਬੋਟਨੀ ਦੇ ਬੈਚ ਦੇ ਅੰਦਰ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਬੜੇ ਜ਼ੋਰਾਂ ਸ਼ੋਰਾਂ ਨਾਲ ਬੈਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਓਕੇ ਪਰ ਇਹਨੂੰ ਇਨਰੋਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ ਹੋਏਗਾ ਮੈਮ ਕਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਇਨਰੋਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿਵੇਂ ਪਰਚੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੈਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੱਸ ਦੇਣਗੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਰੋੜਾ ਕਲਾਸਿਸ ਐਪ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜੀ ਐਪ ਤੇ ਐਪ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋਗੇ ਕਿੱਥੋਂ ਪਲੇ ਸਟੋਰ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਐਪ ਨੂੰ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਐਪ ਨੂੰ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਰਸਿਸ ਬਟਨ ਆਏਗਾ ਕਿਹੜਾ ਬਟਨ ਆਏਗਾ ਕੋਰਸਿਸ ਬਟਨ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਜ਼ੂਲੋਜੀ ਬੋਟਨੀ ਕੀ ਲਿਖੋਗੇ ਜ਼ੂਲੋਜੀ ਬੋਟਨੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਬੈਚਸ ਆ ਜਾਣਗੇ ਕੋਂਬੋ ਵਾਲੇ ਵੀ ਆ ਜਾਣਗੇ ਇਕੱਲੇ ਵਾਲੇ ਵੀ ਆ ਜਾਣਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸਕਰੋਲ ਕਰੋਗੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਬੈਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸ਼ੋ ਹੋਏਗਾ ਇਹਨੂੰ ਹੋਰ ਨੀਚੇ ਸਕਰੋਲ ਕਰੋਗੇ ਆਏਗਾ ਮਾਇਆ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਪੇਮੈਂਟ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਪੇਮੈਂਟ ਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਆਏਗਾ 8000 ਸਮਥਿੰਗ ਕਿੰਨਾ ਆਏਗਾ ਜੀ 8000 ਸਮਥਿੰਗ ਆਏਗਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲਾ ਜ਼ੂਲੋਜੀ ਤੇ ਬੋਟਨੀ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਇਕੱਲਾ ਜ਼ੂਲੋਜੀ ਜਾਂ ਇਕੱਲਾ ਬੋਟਨੀ ਪਰ ਆਪਾਂ 8000 ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ ਮੈਮ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਹੈ ਜੀ AC291 ਜੜੀ ਬੂਟੀ ਮੈਮ ਦਾ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਦੁਆ ਮੈਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ AC291 ਲਗਾਏਂਗੇ ਕੌਨ ਸਾ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾਏਂਗੇ AC291 ਔਰ 1000 ਰੁਪੀਸ ਕੋ ਸਿੱਧਾ ਡਿਸਕਾਊਂਟ ਪਾਏਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਹੋਏਗਾ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਸਮਥਿੰਗ ਸਪੈਸ਼ਲ ਉਹ ਕੀ ਹੋਏਗਾ ਮੈਮ ਸੀਕ੍ਰੇਟ ਰੱਖਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਹਨਾ ਤਾਂ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਜਦੋਂ ਲਗਾਓਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਆਈਫੋਨ ਯੂਜ਼ਰਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਪ ਰਹੇਗੀ ਮਾਈ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਐਪ ORG ਕੋਡ ਨੂੰ ਫਿਲ ਕਰਨਗੇ ਕਿਹੜਾ ਕੈਪੀਟਲ ARC ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਗਰ ਫੇਰ ਵੀ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਸਮੱਸਿਆ ਸਮੰਜਸ ਰਹਿ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਾਲ ਕਰ ਲੈਣਾ ਕਿਹੜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ 7710104040 ਤੇ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਕਿ ਜੜੀ ਬੂਟੀ ਮੈਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੂਪਨ ਕੋਡ ਲਗਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿਹੜਾ AC2